गौरी घाट से मऊ की जो मेमू ट्रेन है, आने वाले 10 दिन के अंदर अंदर इसको वाराणसी तक चलाया जाए। जो अंडरपासिस का काम है 25 सी में, 14 सी में और 27 सी में, इन तीनों के तीनों अंडरपासिस का कंस्ट्रक्शन त्वरित गति से किया जाएगा। भारत माता की